गर्मी के मौसम में एसी ने काम करना बंद कर दिया, या आपका फ्रिज ठंडा करना भूल गया है? वॉशिंग मशीन और माइक्रोवेव भी हो गए हैं खराब? अब परेशान होने की जरूरत नहीं। रूवो सर्विसेज आपके सभी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स की रिपेयर और इंस्टॉलेशन में माहिर। ट्रेंड टेक्नीशियन, फास्ट सर्विस और किफायती दाम। अब हर समस्या का समाधान है रूवो सर्विसेज के साथ। आज ही कॉल करें 706-510-2022 विजिट करें। हमारी वेबसाइट ruvo.in। Ruvo Services, professional, reliable, affordable।